ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਫੈਮਿਲੀ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਸੀ ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਦੇ ਕੋਈ ਢਾਬਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਹੋਟਲ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ ਲਾਈਨ 'ਚ ਆਣਾ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਓਨੈਸਟਲੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਹੋਟਲ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਜਾਂ ਢਾਬਾ ਜਾਂ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਨਹੀਂ ਚਲਾਇਆ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਕੁੱਕ ਸੀ ਕਹਿੰਦੀ ਆਪਣੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਸੀ ਜੀ ਚੁੱਲ੍ਹਾ ਜਲਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਜਲਾ ਕੇ ਦੇ ਦੇਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਸਾਲੇ ਮਤਲਬ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਗਰਮ ਮਸਾਲਾ ਮਾਮ ਦਸਤੇ 'ਚ ਕੁੱਟਣਾ ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟ ਕੇ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਸਾਂ ਤੋ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਜੀਨਸ ਹੈਗੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਉਭਰ ਕੇ ਆਈ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੋਟਲ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨੈਸੈਸਿਟੀ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲਣ ਦੀ ਸੀ ਸ਼ੈਫ ਬਣਨ ਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਜਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਮੈਂ ਹੋਟਲਾਂ 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕੁੱਕ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ ਓਬਰਾਏ ਭੁਵਨੇਸ਼ਵਰ 'ਚ ਮੇਰਾ ਜਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਉੱਥੇ ਇੱਕਦਮ ਬੇਸਿਕ ਗਰਾਊਂਡ ਲੈਵਲ 'ਚ ਕਹਾਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕੁੱਕ ਬਣਿਆ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਅਤੇ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਸਟਰਗਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬੜਾ ਟਫ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਬੜਾ ਟਫ ਸੀ ਕਈ ਵਾਰਾਂ ਪਿਤਾ ਜੀ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰਾਂ ਆਏ ਉਹ ਦੇਖ ਕੇ ਗਏ ਕਿ ਯਾਰ ਮੁੰਡਾ ਤੇ ਭਾਂਡੇ ਹੀ ਭਾਂਜਣ ਡਿਆ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਚ ਪਿਤਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਤੂੰ ਛੱਡ ਵੀ ਦੌਰ ਮਤਲਬ ਕੀਤਾ ਲੰਘੇ ਹੁੰਦੇ ਚ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਹਾਇਦਰਾਬਾਦੀ ਸਪੈਸ਼ਲਿਟੀ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ 'ਚ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਅਭੀ ਪਾਸ਼ਾ ਉਸਤਾਦ 'ਚੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਆਪ ਬਣਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਉਦੋਂ ਜੋ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪੱਥਰ ਕਾ ਗੋਸ਼ਤ ਬਣਾਉਂਦਾ ਸੀ ਨਾ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਸੰਦ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਲੋਕ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਸਿਰਫ ਉਹ ਡਿਸ਼ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਪੱਗ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਆ ਇਹਨੂੰ ਸਜਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕ ਦੂਰੋਂ ਦੇਖਣ ਪੱਗ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਲੋਕ ਦੂਰੋਂ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਣ ਨਾ ਦੇਖਣ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪੱਗ ਦਾ ਵੀ ਸਟਾਈਲ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ ਜੀ ਸੋ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਨਾ ਖਾਧਾ ਤਾਂ ਰੂਹ ਨੇ ਕੀ ਖਾਣਾ ਹੈ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਡਿਸ਼ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਉਹਨੂੰ ਖਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗੇਗਾ ਪਸੰਦ ਆਏਗਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਖਾਵਾਂਗੇ ਯਾਰ ਇਹਨੂੰ ਟੇਸਟ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਤਾਂ ਸਵਾਦ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਰੂਹ ਵੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਖਾਂਦੀ ਹੈ ਭਾਵ ਢਿੱਡ ਦਾ ਰੱਜਣਾ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਆ ਰੂਹ ਦਾ ਰੱਜਣਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਖਾਣੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਜੇ ਚੰਗਾ ਬਣੇਗਾ ਚੰਗਾ ਦੇਖਣ ਲੱਗੇਗਾ ਚਾਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗਾ ਖਾ ਸਕੋਗੇ ਸੋ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਉਂਗਲੀਆਂ ਦਾ ਸਵਾਦ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚਖਾ ਚੁੱਕੇ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਸੋਖੀ ਨਮਕ ਸ਼ਮਕ ਵਾਲੇ ਸੋਖੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸੋਖੀ ਸਾਹਿਬ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸੋ ਭਾਅ ਜੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸਹੀ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿ ਜੇ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਨਾ ਖਾਧਾ ਤਾਂ ਰੂਹ ਨੇ ਕੀ ਖਾਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਖਾਧਾ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਮੈਲ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਫਿਰ ਟੇਸਟ ਆਉਂਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਫਿਰ ਹੀ ਆਤਮਾ ਤ੍ਰਿਪ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਜਰਨੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਦਿਖਾਈ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਫੈਮਿਲੀ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਸੀ ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਦੇ ਕੋਈ ਢਾਬਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਹੋਟਲ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ ਲਾਈਨ 'ਚ ਆਣਾ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਓਨੈਸਟਲੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਹੋਟਲ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਜਾਂ ਢਾਬਾ ਜਾਂ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਨਹੀਂ ਚਲਾਇਆ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਕੁੱਕ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਐਤਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਟੀਨ ਬਣਾਉਣਾ ਮਟਨ ਚਿਕਨ ਬਣਾਉਣਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਲਈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਜਦੋਂ ਅਚਾਰ ਬਣਨਾ ਸਮੂਹ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਅਚਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਉਣਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਸੀ ਜੀ ਉਹ ਲੰਗਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਬਹੁਤ ਕਰਦੇ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਸ ਰਸਤੇ ਪਰ ਮੈਂ ਖਾਲੀ ਆਪਣੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਸੀ ਜੀ ਚੁੱਲ੍ਹਾ ਜਲਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਜਲਾ ਕੇ ਦੇ ਦੇਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਸਾਲੇ ਮਤਲਬ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਗਰਮ ਮਸਾਲਾ ਮਾਮ ਦਸਤੇ 'ਚ ਕੁੱਟਣਾ ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟ ਕੇ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਸਾਂ ਤੋ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਜੀਨਸ ਹੈਗੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਉਭਰ ਕੇ ਆਈ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੋਟਲ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜੀ ਟਾਰਗੇਟ ਸੀਗਾ ਹੋਟਲ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ 'ਚ ਮੰਨਣਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮਤਲਬ ਕਾਲਜ ਜਾਂ ਸਕੂਲ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਜਾਣ ਦੀ ਇੱਛਾ ਸੀ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜੀ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਇੱਛਾ ਸੀ ਕਿ ਫਾਈਟਰ ਪਾਇਲਟ ਬਣਨ ਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ ਖੜਗਪੁਰ ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ 'ਚ ਉੱਥੇ ਕਲਾਈਕੁੰਡਾ ਏਅਰਬੇਸ ਬੜਾ ਫੇਮਸ ਆ ਅਤੇ ਫਾਈਟਰ ਪਾਇਲਟ ਬਣਨ ਦੀ ਮੇਰੀ ਬੜੀ ਇੱਛਾ ਸੀ ਫਿਰ ਜਹਾਜ਼ ਉੜਦੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਉੜਦੇ ਦੇਖਦੇ ਸਾ ਕਰਕੇ ਉਹ ਚਾਹ ਬਣ ਗਿਆ ਬਟ ਓਨੈਸਟਲੀ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਿਪਰੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਆਈ ਆਈ ਟੀ ਕਿਉਂਕਿ ਆਈ ਆਈ ਟੀ ਖੜਗਪੁਰ ਵਾਸਤੇ ਫੇਮਸ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਹਰ ਬੱਚਾ ਖੜਗਪੁਰ 'ਚ ਨਾ ਦੋ ਤਿੰਨ ਅਟੈਂਪਟ ਦਿੰਦਾ ਹੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕਾਲਜ 'ਚ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਫਸਟ ਅਟੈਂਪਟ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪਾਰ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਅਟੈਂਪਟ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਤਿਆਰੀ
तो भाई साहब ने कहा कि मैं भी इस जर्नी के थ्रू गुजर रहा, तू भी यही करेगा तो मुश्किल हो जाएगी, परिवार को असं सपोर्ट नहीं कर पावे छेती, स्ट्रगल चल रहा है। हाँ, तो उन्होंने यही कहा कि तुसी एक काम करो, तुसी अपने आप में स्किल सेट वास्ते एम्पावर कर लो, कोई यहोजा कोर्स कर लो जिसे से नौकरी फटाफट मिल जाए। हाथ चुनो राजे कोई जी, तो उन्होंने क्या होटल मैनेजमेंट कर ला, क्योंकि साडा एक गुआंढी सी उन्हें होटल मैनेजमेंट किया, देख के असी सोचा इनू नौकरी मिल गई फटाफट, असी भी नौकरी मिल जाएगी। तो नैसेसिटी नौकरी मिलन की सी, शेफ बनन की नहीं सी, उत्थों जर्नी शुरू हुई। लेकिन जो होटल मैनेजमेंट करन गए तो फिर लगा कि नहीं, ये बहुत सारे कोर्सेज है कि तुसी फूड एंड बेवरेज सर्विस से जा सकते हो, कुकरी से जा सकते हो, हाउसकीपिंग से जा सकते हो, फ्रंट ऑफिस से जा सकते हो। मेरी जड़ी अंदरों आवाज़ आई ना, वो शेफ बनने की आवाज़ आई, वो तीजे महीने से ही आ गई। तो मैं लगा कि हूँ जे आवाज़ अंदरों भी आई, दिलों भी आई, तो उपरों भी कमांड आ गया कि भाई जरा वाहगुरु की भी मेहर हो गई। मैं क्या हूँ पिछे मुड़ के नहीं देखना, हूँ सिर्फ शेफ ही बनना है। ठीक है। अच्छा, जो तुम ये कोर्स अपना कितों किया फिर? तो मैं ये कोर्स भुवनेश्वर तो किया, आए थे भुवनेश्वर तो उड़ीसा तो, तो उतों कोर्स करने के बाद मेरी जर्नी शुरू हुई। मैं होटलों से पहले ट्रेनिंग कुक से काम करता सी, ओबरॉय भुवनेश्वर से मेरा जर्नी शुरू हुई, उत्थे एकदम बेसिक ग्राउंड लेवल से कहानी शुरू हुई, ट्रेनिंग कुक बनिया मैं उत्थे। तो इनिशियल स्ट्रगल जी सारे का बड़ा टफ हों, मेरा भी बड़ा टफ सी। कई बार पिता जी एक दो बार आए, वो देख के गए कि यार मुंडा तो भांडे ही भांजन डे वे वे जे, पिता जी कहते यार तू छ दौर मतलब कीता है, लंघे होंगे बिल्कुल बिल्कुल। तो पिता जी कई बार घर जाके माता जी को कहते यार मुंडा तो साढ़ा भांडे ही भांजता, मैं तो यही देख के आया, तो इनू रेलवे वगैरह से नौकरी लाओ, गवर्नमेंट से की कर रहा है। तो कई बार जाता सा जो छुट्टियाँ वापस, माता जी कहती सी यार पिता जी का ये कहना है तो तू देख ला, हाले भी टाइम हैगा। फिर असी क्या नहीं, एक बार सोच लिया, मतलब सोच लिया हूँ ये वास्ते जो भी चीज़ जिहड़ी भी चीज़ की लोड़ है वही करांगे। तो फिर पिता जी ने एक दिन ना बह के समझाया कि बेटे हुण तू जे डिसाइड ही कर लिया कि यो चीज़ परस्यू करनी है, तो ये ना मैं एक सिंपल चीज़ दस दिना कि ये सक्सैस भी तेरी है, फेलीअर भी तेरा है। ते क्योंकि सानू कुछ नहीं पता, परिवार च कोई भी होटल मैनेजमेंट वाला नहीं है, बैकग्राउंड है नहीं, नहीं बिल्कुल। ते सक्सेस भी तेरी है, फेलियर भी तेरा है, हुण तू दोनों चो किनू अपनाना चाहना तू देख ला, ते असी तेनू हुण इहदे पिछे पूरा सपोर्ट करांगे। ते फिर वो जिन्ने आर्टिकल्स निकलते सी पेपर से वो कटिंग करके रखते, फूड बारे कितने भी जिक्र हुंदा सी वो पेपर जमा करके रखते, वो हले भी मेरे को लटा मोटा जा फाइल पिया है। हाँ जी ठीक है। अच्छा एक चीज़, जदों मतलब कोर्स थोड़ा पूरा हो गया सीगा, जिंदगी दा वो लम्हा जदों तुसी पहली यार इंडिपेंडेंट को डिश बनाई, इमोशनल हो गए होवो, कोई एप्रिसिएशन मिली होगी जी? इस तरह मतलब मैं कहांगा कि काफ़ी समय फर्स्ट एक्सपीरियंस हाँ, मेरा ना काफ़ी समय लगा मैं इस मुकाम तई पहुँचन का। मैं जदों मेरे हैदराबादी स्पेशलिटी रेस्टोरेंट से मैं काम करना शुरू किया, पहलों मैं अभी पाशा उस्ताद से सीखा, फिर मैं जो आप बनाना शुरू किया उदों जो मैं जो मैं पत्थर का गोश्त बना ना, तो लोगों इन्ना पसंद आता सी, लोग दूरों दूरों आते सिर्फ वो डिश खाने वास्ते, तो वो इन्ना एप्रीशिएट करते पुछो ना। हूँ भी असी जिस तरह अपने रेस्टोरेंट चला रहे हैं तो उस मिर्ची का हलवा खाने हरी मिर्च का, तो लोगों को इन्ना पसंद आता पुछो ना, तो फिर दिल में तसली हो जाती एकदम कि कुछ काम तो ठीक कर रहे हैं। अच्छा जी, तुसी ये बुक लिखी है, अपने जो एक्सपीरियंस शेयर किए ने, तुसी कह रहे हो कि फादर अच्छे कुक सी, समर्पण तुसी बुक मानू कीती है डेडिकेटेड ओ जी, जी ये देखो जी मेरी जिंदगी चे ना मेरी जिंदगी चे नहीं, मैनू इंज लगता कि जेडे पिता जी है वो मेरे अंदर ही है, मेरे हड्डियां जड़ियां ना वो मेरे पिता जी है। ठीक है। मेरा जेड़ा रूह है ना वो मेरे माता जी का है। ठीक है। तो माँ को हर चीज़ डेडिकेट करनी चाहिए है, पिता तो साढ़े अंदर रेंदे ने, ठीक है, वो साढ़े स्ट्रेंथ या साढ़े पिलर है हमेशा। तो इसलिए तुसी क्लीयरली देखिए कि मैं मेरी बेबे नू पहले डेडिकेट किया, मैं हर चीज़ का जिक्र भी जो करदा है वो मैं बेबे नू लैके करदा है, क्योंकि मैनू लगता है कि एक माँ जो काम कर जाती ना एक फादर वो काम नहीं कर सकता, फादर पिलर बन सकता, स्ट्रेंथ बन सकता, माँ रूह बन जाती है जी, तो वो हमेशा नाल रहती है। बुजुर्ग दोनों हूँ दे, पिता जी नहीं है बट माता जी हैगी है। अच्छा। ते बहुत
पिता जी जिहड़े ने वह गुजर गए ने काफ़ी समय पहले, लेकिन उन्होंने भी मेरा जी सक्सैस आ उन्होंने देखी है, जर्नी तेरी तुहाडी है, मम्मी देख रहे हैं, मम्मी देख रहे ने, बट पिता जी ने भी देखी है। मैनू हले भी चेता है जो मैं पहली बार जी टीवी खाना खजाना टीवी शो करके गया वापस, तो उदों पिता जी मैं स्टेशन से लैन आए तो मेरा सूटकेस फड़ के तुरंने, तो सारे कह तेन पता मेरा लड़का टीवी से आता है, वो इन्ना प्राइड क्योंकि मैं चौड़ा हो गया, फिर मैं पहला मुंडा सा जो खड़गपुर चो टीवी से आया, तो वो बहुत वड्डी गल सी उन्होंने वास्ते कि भाई ठीक है आई टी च नहीं गया बट कुछ अचीव करके आया। अच्छा सोखी शेफ की जेडे टर्बन की सिलेक्शन हैगी है, कलर सिलेक्शन है, ये कोई इतफाक है या कि तुम पहचान बनाई? देखो जी मैं इंज लगता से जिन्हें जेडे मेरे सिख भरा है ना, मैं पगां नूं किस तरह सजावा मैं हमेशा सोचता सा, खाना सजांदे जी बिल्कुल, मैं सोचता सा कि पग नूं भी सजाना चाहिए, पग साडी मान आ इहनूं सजाना चाहिए ताकि लोग दूरों देखन, पग वाले बंदे नूं उस तरह ही लोग दूरों देखते हैं तो होर भी किस तरह मान ना देखन, मैं इस करके पग का भी स्टाइल चेंज किया जी, मैनूं बड़ा अच्छा लगता पग सजाना, तो मेरा टैलीविजन शो का भी जिहड़ा नाम सी ना टर्बन तड़का वह भी मैं आप ही दिता, मैनूं पता कि उस वेले ना बहुत सारे लोग कहते कि इस तरह ना कर क्योंकि हो सकता है तेरी कम्यूनिटी जी बुरा मान जाएगी, मैं हाँ मैं क्या यह जी कोई बुरा मनन वाली गल नहीं है क्योंकि टर्बन जी है ना मेरी मान आ मेरा प्राइड आ, तड़का जोड़ा है वो मेरी प्रोफिशेंसी है मेरा स्किल है, तो ये टर्बन वाला अपना स्किल दिखा रहा टीवी से, ये मैं पूरा डेफिनेशन जो लोगों समझाया दसिया फिर लोग कहते नहीं भाई ये बहुत ठीक गल की तू। हाँ जी अच्छा हूँ तक कारीगरी तो अगे की है? हुण कारीगरी तो अगे जी होर भी रेस्टोरेंट्स आ साडे इत्थे दिनोवल क्लब लॉन्च या जलंधर असी 6 साल पहलों खोलिया सी, ते ओ क्लब लॉन्च नूं हुण असी चंडीगढ़ दिल्ली लैके जा रहे हैं, दिल्ली असी एक ग्रिल ऑफ ग्रिल कॉन्सैप्ट भी खोल रहे हैं किंगडम ऑफ ग्रिल्स, ते साडे जिहड़े पार्टनर आ मोंटी मनोज जी इन्हां नाल मिल के असी होर कॉन्सैप्ट अगे वधा रहे हैं, कारीगरी भी वधेगा ये भी वधेगा ये नवे कॉन्सैप्ट, तो असी दिल्ली चंडीगढ़ ये कॉन्सैप्ट लैके आ रहे हैं जी। तो थोड़ा पंजाब नाल है कोई रिश्ता? जी बिल्कुल है जी, पंजाब से साढ़े नानके है, साड़ी वड्डी वड्डी सिस्टर अच्छी ही रही जी, अमृतसर अमृतसर रही है, नानके जड़े है ना वो चीमे पट्टी तो अगे साढ़े वड्डे मामा जी के बच्चे हले भी उत्थे ही रहिंदे, असी भी कदी कदी जाते हैं सानू पिंड का स्वाद मिल जाता है, बिल्कुल जाते हैं जी। मैं पूछा ना क्योंकि कोई पग वाला हो पंजाब का रिश्ता ना हो नहीं सकता? नहीं नहीं बिल्कुल हैगा जी, माता जी रावलपिंडी तो आके सैटल हुई सी जी इत्थे चीमे, तो असी आते जाते सा बचपन सारा साडा गुजरिया पैलियां च ही है जी, खेती करते गुजरिया पट्ठे जिन्हों कहते ना बड़े लोगों को पता नहीं होना सानू बिल्कुल पता कि पट्ठे चुगी दे होंगे पट्ठे कुतरी दे होंगे ठीक है जी, टोके वाली मशीन टोके वाली मशीन ये सारी चीज़ा तो असं गुजर चुके हैं जी, यहोजी गल नहीं कि वेस्ट बंगाल च रहे तो ये चीज़ तो गुजरे नहीं है, ये बिल्कुल काम किया जी बिल्कुल बहुत वधिया, ये मिट्टी नाल साडी पूरी रूह जुड़ी हुई है जी बिल्कुल ठीक है। सो हरपाल सिंह सोखी है वो रसोईए ने खान सामे ने बावरची ने महाराज ने शैफ ने जिन्हों के हाथों का खाना खा के दुनिया अक्सर याद करती है। विजय शोक के नाल बलजीत मरवाहा चंडीगढ़।